पलवल के बामनीखेड़ा के श्री हरि अस्पताल में इन दिनों बुखार, खांसी और वायरल के मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं डॉक्टर राकेश पांडे ने लोगों से अपील करते हुए लोगों को इस मौसम के बदलने से सावधानी बरतने की अपील की है। पलवल जिले के गांव बामनीखेड़ा के श्री हरि अस्पताल में इन दिनों बुखार, खांसी और वायरल के मरीजों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं डॉक्टर राकेश पांडे ने लोगों से अपील करते हुए लोगों को इस बदलते मौसम में सावधानी बरतने की अपील की है। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि बदलते मौसम के साथ खासकर सर्दियों में अक्सर लोगों की तबीयत खराब हो जाती है। लोग बुखार, खांसी, जुकाम या फ्लू जैसी बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि मौसम परिवर्तन के साथ साथ शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता थोड़ी कमज़ोर होने लगती है, जिससे बीमारियां शरीर को जल्दी जकड़ लेती हैं। खासकर इस मौसम में बच्चों और बुजुर्गों को ज़्यादा संभल कर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता वयस्कों के मुकाबले कम होती है। इन्हीं सब बीमारियों से बचने के लिए हम आपको डॉक्टर राकेश कुमार द्वारा दिए गए उपायों से रूबरू कराते हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर राकेश कुमार पांडे श्री हरि हॉस्पिटल से आम नागरिकों को ये संदेश देना चाहूँगा कि अभी इस मौसम में सर्दी, खांसी, बुखार के मरीज बढ़ते जा रहे हैं। उनकी परसेंटेज ज़्यादा बढ़ रही है। छोटे बच्चे हों या बड़े हों, खासकर छोटे बच्चे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों की जो सांस की नली है वो भी काफ़ी संकरी होती है। तो हमें अभी ठंडी चीज़ों से, जैसे फ्रिज का पानी है, एसी है, इन सब चीज़ों से, कोल्ड ड्रिंक है, इन सब चीज़ों से बिल्कुल परहेज रखना है हमें, क्योंकि बदलता मौसम खासकर इस तरह के किसी भी एलर्जन के लिए इंसान को ज़्यादा सेंसिटिव करता है। और जो लोग पहले से सेंसिटिव हैं किसी एलर्जन के लिए, उनमें ज़्यादा होती है। अगर हमें सर्दी खांसी कैसी लगती है तो हमें गर्म पानी, भाप तो घर में आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हो, किसी मशीन की ज़रूरत नहीं है। आप एक किसी बड़े भगोने में पानी उबाल लो, एक साफ़ या गमछा आप उस ट्यूब में डाल लो उसे भगोने के पास से, और भाप आप इनहेल कर सकते हो। मुंह खोल के भी आप लंबी लंबी सांस ले सकते हो। तो इससे सारी सांस की नली खुल जाती है और जो खांसी जुकाम में इससे राहत मिलती है। गर्म पानी के में थोड़ा सा नमक डाल के गुनगुने पानी में गरारे करना है। ये सब चीज़ें आप आराम से घर पे कर सकते हो। और घर में साफ सफाई रखनी है। अगर थोड़ी सी भी अगर आपको लगती हो कि कोई ठंड लग रही है तो हो सकता है आपको बुखार आ रहा हो, और आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, क्योंकि इसके पहले की कंडीशन ख़राब हो। क्योंकि सबसे बड़ी डॉक्टर ये प्रॉब्लम हो सकती है कि ये सिंपल सर्दी बुखार है, या जिससे सारे के सारे डॉक्टर्स, गवर्नमेंट सारे लोग डरे हुए हैं कि कहीं कोरोना की तीसरी लहर की शुरुआत तो नहीं है, जो कि शुरुआत में बताना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं ये संदेश देना चाहूँगा कि अपना ध्यान रखें, और अगर परेशानी सी लगती है तो डॉक्टर को दिखाएं। नमस्कार, मैं डॉक्टर राकेश कुमार पांडे श्री हरि हॉस्पिटल से आम नागरिकों को ये संदेश देना चाहूँगा कि अभी इस मौसम में सर्दी, खांसी, बुखार के मरीज बढ़ते जा रहे हैं। उनकी परसेंटेज ज़्यादा बढ़ रही है। छोटे बच्चे हों या बड़े हों, खासकर छोटे बच्चे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों की जो सांस की नली है वो भी काफ़ी संकरी होती है। तो हमें अभी ठंडी चीज़ों से, जैसे फ्रिज का पानी है, एसी है, इन सब चीज़ों से, कोल्ड ड्रिंक है, इन सब चीज़ों से बिल्कुल परहेज रखना है हमें, क्योंकि बदलता मौसम खासकर इस तरह के किसी भी एलर्जन के लिए इंसान को ज़्यादा सेंसिटिव करता है। और जो लोग पहले से सेंसिटिव हैं किसी एलर्जन के लिए, उनमें ज़्यादा होती है। अगर हमें सर्दी खांसी कैसी लगती है तो हमें गर्म पानी, भाप तो घर में आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हो, किसी मशीन की ज़रूरत नहीं है। आप एक किसी बड़े भगोने में पानी उबाल लो, एक साफ़ या गमछा आप उस ट्यूब में डाल लो उसे भगोने के पास से, और भाप आप इनहेल कर सकते हो। मुंह खोल के भी आप लंबी लंबी सांस ले सकते हो। तो इससे सारी सांस की नली खुल जाती है और
जो कि खांसी जुकाम में से राहत मिलती है। ना गर्म पानी के में थोड़ा सा नमक डाल के गुनगुने पानी में ना गरारे करना है, ये सब चीज़ें आप आराम से घर पे कर सकते हो। और घर में साफ सफाई रखनी है। अगर थोड़ी सी भी अगर आपको लगती हो कि कोई ठंड लग रही है तो हो सकता है आपको बुखार आ रहा हो, और आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, क्योंकि इसके पहले की कंडीशन ख़राब हो गई। तो सबसे बड़ी डॉक्टर ये प्रॉब्लम हो सकती है कि ये सिंपल सर्दी बुखार है, या जिससे सारे के सारे डॉक्टर्स, गवर्नमेंट सारे लोग डरे हुए हैं कि कहीं कोरोना की तीसरी लहर की शुरुआत तो नहीं है, जो कि शुरुआत में बताना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं ये संदेश देना चाहूँगा कि अपना ध्यान रखें, और अगर परेशानी सी लगती है तो डॉक्टर को हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।